स्वागत है सभी का एक और नई कमाल की वीडियो में। तो गाइस आज की जो वीडियो गाइस काफ़ी अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज हम अपना जो मोब एक्सपी फार्म है गाइस उसके जो जितने भी आइटम्स लगने वाले हैं तो वो आज कलेक्ट करने वाले हैं और अगले एपिसोड में उसको कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है, तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, तो गाइस चलते बिना किसी टाइम गवाए फटाफट से वीडियो में। तो अभी के टाइम फिलहाल मैं फर्स्ट पर्सन पे आ चुका हूँ गाइस। अभी के टाइम पे आप देखो यार मेरे पास जो मतलब जो पिकेक्स है गाइस वो बनाने के लिए फ़िलहाल अभी मेरे पास कॉबलस्टोन की भी कमी है। ठीक है, तो बस हमें काफ़ी सारे जो इकट्ठे करने पे मेरे पास अभी फ़िलहाल 4 ही कॉबलस्टोन पड़े हैं। ठीक है, तो बस पहले मैं क्या करता हूँ फटाफट से एक स्टोन पिकेक्स बना लेता हूँ क्योंकि आयरन पिकेक्स होना अपने पास ज़रूरी है। तो भाई माइनिंग करने के लिए स्टोन पिकेक्स ही चाहिए। ठीक है, तो बस अभी के टाइम में फिलहाल अपनी जो जगह है गाइस जहाँ पे हम कॉबलस्टोन माइनिंग करते हैं तो फटाफट से वहाँ पे चलते हैं बिना किसी देरी का। तो अभी के टाइम फिलहाल मैं पहुँच चुका हूँ अपनी वाली जगह पे जहाँ से भाई मैं माइनिंग करता हूँ। और भाई ये देखो यार मैंने भाई माइनिंग कर करके भाई यहाँ पे कितनी खोखली कर दी इन जगह को भाई देख लो। और भाई मैं मेरे साथ अपने पे क्राफ्टिंग टेबल और थोड़ी सी वुड भी लाया कि भाई जैसे मेरी पिकेक्स टूटेगी मैं नहीं बना लूँगा। ठीक है, तो फटाफट से मैंने यहाँ पे टॉर्च प्लेस कर ली कि भाई हमें अंधेरा होना नहीं चाहिए। ठीक है, तो फटाफट से भाई सारे के सारे कॉबलस्टोन माइनिंग करना स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो अभी के टाइम फिलहाल माइनिंग करते करते भाई मेरे पास 2 स्टैक जो कॉबलस्टोन का इकट्ठे हो चुके हैं। पर गाइस मेरी जो पिकेक्स थी स्टोन की गाइस वो टूट चुकी है। तो मैं फटाफट से मैं क्राफ्टिंग टेबल लगाता हूँ और थोड़ी वुड की मैं स्टिक बना के फटाफट से एक जो स्टोन पिकेक्स गाइस वो रेडी कर लेता हूँ। ठीक है, तो अपनी पिकेक्स फाइनली रेडी हो चुकी है। तो फटाफट से अपनी जितनी भी भाई माइनिंग बाकी है वो मैं स्टार्ट कर देता हूँ। और भाई हाँ, मुझे यहाँ से भाई 10 स्टैक कॉबलस्टोन ले जाना है भाई माइनिंग करके, कि भाई मुझे लगता है कि भाई इतने तो काफ़ी नहीं हो गए पर इतने लेके चलते हैं। ठीक है, तो अभी के टाइम फिलहाल मेरे पास 4 स्टैक कॉबलस्टोन इकट्ठे हो चुके हैं। पर गाइस फिर से अपनी पिकेक्स टूट चुकी है। भाई मैंने देखो यार आप कितनी माइनिंग की है, भाई रात हो चुकी है पूरी। तो फटाफट से गाइस पिकेक्स बनाते हो। भाई मैं सोच रहा हूँ कि भाई 2 पिकेक्स बना ली जाए। तो भाई मैं अभी के टाइम पे एक तो बना ली और एक एक्स्ट्रा बना रहा हूँ। ठीक है, तो इतने में भाई अपने 10 स्टैक जो कॉबलस्टोन है गाइस वो माइन हो ही जाएंगे। तो मैं फटाफट से जितने हो पाते उतने के जल्दी जल्दी कलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी के टाइम फिलहाल मेरे पास टोटली 8 स्टैक कॉबलस्टोन हो चुके हैं आप जैसे कि आप देख पा रहे हो। और भाई जो मैंने 2 पिकेक्स जो एक्स्ट्रा बनाई थी उसमें से भाई ये पिकेक्स है ना गाइस ये फाइनली अभी के टाइम पे टूटने वाली है। तो ओके गाइस अभी के टाइम फिलहाल अपने जो 10 स्टैक कॉबलस्टोन है गाइस वो फाइनली मैंने माइन कर ली है। और फाइनल भाई मेरे जो पिकेक्स थी गाइस वो टूट गई थी बीच में पर मैंने फाइनल नहीं बना ली। और भाई माइनिंग करते करते भाई पूरा एक दिन हो चुका है हमें कि भाई देखो यार फिर से सुबह हो चुकी है। ठीक है, तो फटाफट से अपने कासल के लिए निकलते हैं और बाकी के जो आइटम्स रह रही है गाइस वो सारे के सारे कलेक्ट करते हैं। तो फाइनली हम कासल पहुंच चुके हैं अभी के टाइम पे। और हाँ गाइस हमें भाई स्मूथ स्टोन जो स्लैब है गाइस उसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो भाई फाइनली मेरे पास अभी 12 पड़े तो 12 में अपना काम हो जाएगा। तो फटाफट से मैं 12 इकट्ठे कर लेता हूँ। और हाँ गाइस अब हमें भाई जो आयरन है गाइस उसको स्मेल्ट करने के लिए रखना है क्योंकि हमें 4 हॉपर बनाने। ठीक है, और उनके लिए भाई वुड की भी कमी है। तो मैं फटाफट से पहले निकलता हूँ वुड इकट्ठी करने के लिए। तो अभी के टाइम फिलहाल मैंने 17 जो ऑक लॉग है गाइस वो इकट्ठे कर लिए जैसे कि आप देख ही पा रहे हो अभी के टाइम पे। तो फटाफट से चलते हैं और भाई इनसे जितनी चेस्ट बन पाती है वो सारे के सारे चेस्ट बना लेते हैं। और फिर हमें भाई हॉपर से बनाने और साथ में आयरन को मेल्ट करने के लिए भी रखना है। तो अभी के टाइम फिलहाल मेरे पास 6 चेस्ट बन के रेडी हो चुके हैं। तो मैं फटाफट से जो बाकी के आइटम है गाइस वो सेव करवा लेता हूँ और आयरन जो अपना है उसको भाई मैं फटाफट से मेल्ट करने के लिए रखता हूँ। तो भाई लोग अभी के टाइम में फिलहाल मैंने आयरन मेल्ट करने के लिए रख दिया है भाई चारों जो अपने फर्नेस थे उसमें, क्योंकि भाई चारों फर्नेस एक साथ काम करेंगे तो काम फटाफट होगा। ठीक है, तो अभी के टाइम पे अपनी आयरन जब तक मेल्ट हो रहा है तो गाइस हमें फिर से यार वुड लेने के लिए जाना पड़ेगा कि भाई ट्रैप डोर भी बनाने हैं। ठीक है, तो अभी के टाइम फिलहाल मैंने 30 जो लॉग है गाइस वो फिर से इकट्ठे कर लिए कि भाई मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि इतने काफ़ी हो गए ट्रैप डोर बनाने के लिए कि भाई हमें पूरे एक स्टैक ट्रैप डोर बनाने हैं। ठीक है, तो फाइनली गाइस अपने जितने भी भाई आइटम्स थे सारे के सारे बनके रेडी हो चुके हैं। मैंने 10 स्टैक कॉबलस्टोन 2 चेस्ट 4 हॉपर्स और स्टोन स्लैब्स स्मूथ स्टोन स्लैब और ट्रैप डोर एक स्टेक इतने भाई मैंने आइटम्स रेडी किए। तो मुझे लगता है कि आज की वीडियो में यहाँ पे एंड कर देनी चाहिए और भाई अगले एपिसोड में हम फाइनली अपना जो मॉब एक्सपी फार्मिंग गाइस वो बनाएंगे। ठीक है, तो फटाफट से कर लेते हैं वीडियो की एंडिंग। और हाँ गाइस अभी के टाइम पे मैं सोच रहा हूँ कि भाई एक और वाटर बकेट बना ली जाए क्योंकि हमें वाटर की जरूरत पड़ने वाली है ऊपर। तो ऊपर हम भाई अनलिमिटेड वाटर का जो सोर्स है गाइस वो बना लेंगे। ठीक है, तो अभी मैंने वाटर बकेट भी बना ली है। तो अब करते हैं भाई वीडियो की एंडिंग। तो आई होप गाइस कि आज का जो वीडियो आपको पसंद आएगा, पसंद आते वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और हाँ गाइस मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताना कि भाई आपको इस सीरीज में भाई मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ठीक है, और हाँ गाइस अगले एपिसोड में हम फाइनल जो अपना मॉब एक्सपी फार्मिंग गाइस वो रेडी करने वाले, तो वो वीडियो आप जरूर से देखना यार मैं तो कहूँगा। तो चलो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।